हेलो, तो आज मैं बना रही हूँ फ्रिज मैग्नेट्स। मेरे फीड में इतने ज़्यादा फ्रिज मैग्नेट्स के रील्स आ रहे थे तो सोचा मैं भी बना लूँ। तो यहाँ पे मैं अभी बना रही हूँ आइसक्रीम कोन और पिज़्ज़ा की स्लाइस बना रही हूँ। आपको पिज़्ज़ा की स्लाइस और आइसक्रीम कोन पसंद आता है या नहीं, मुझे कमेंट करके बताना। नेक्स्ट पार्ट में हम इसको कलर करेंगे। मैं ऐसे और अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आ जाऊंगी। इसके लिए सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना आपको कैसा लग रहा है मेरा काम। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। कमेंट, लाइक, कमेंट, शेयर। तब तक के लिए बाय बाय।